हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ में शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता जिसे बनाना बहुत आसान है और कम इंग्रेडिएंट के साथ में ये बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए इस झटपट टेस्टी नाश्ता को बनाना शुरू करते हैं। इस नाश्ता को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा पोहा और ये मैंने आधा कप लिया हुआ है। इसको पहले अच्छे से वॉश कर लेना है 2-3 पानी। उसके बाद में ये इस तरह की दिखेगी, बिल्कुल क्लियर हो जाएगी ये, और जितने भी डस्ट पार्टिकल वगैरह होंगे सब निकल जाएगा। इस पोहे को मैंने 2-3 पानी अच्छे से वॉश कर लिया है, बिल्कुल क्लियर हो गई है। और इसमें अभी हमें डालना है 1 कप पानी, और इतना पानी डालना है जितने में ये पोहे डूब जाएं। और इसको इस तरह से मैं सोख होने के लिए रख दूँगी तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए। जब तक वहाँ पे पोहा सोख हो रहा है, यहाँ पे हमें चाहिए होगा 1 कप रवा यानी कि सूजी, और इसमें मैं डालूंगी 1 कप ही दही। बिल्कुल फ्रेश ताज़ी दही होनी चाहिए। बहुत अच्छे से मैं इसको मिला दूंगी, और आप देखेंगे ये थोड़ी ड्राई हो रही है तो इसमें थोड़ा सा पानी जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा पानी, मैंने यहाँ पे आधा कप पानी डाला है अभी, और डालकर वापस से मैं इसको बहुत अच्छे से मिला दे रही हूँ। तो ये इस तरह की कंसिस्टेंसी पे हो जाएगी। इसको ढक दें क्योंकि ये अभी और फूलेगी। तो 15 से 20 मिनट के लिए इसको भी हमें साइड पे रख देना है। तो यहाँ पे देखें पोहा हमारा कितना अच्छा सोख हो चुका है। इस तरह से इतने अच्छे से ये सोख हो जाएगा कि स्पून से ही ये बिल्कुल मैश हो जाता है। तो इसको इस तरह से मैश कर कर साइड पे रख दें। और यहाँ पे सूजी भी हमारी अच्छी रेस्ट हो चुकी है। वापस से मैं इसको मिला दे रही हूँ, और ये थोड़ी ड्राई हो गई है क्योंकि इसने सारा जो दही का मॉइस्चर था वो एब्जॉर्ब कर लिया है। तो थोड़ा सा हमें इसमें और पानी डालना है और इसका हमें स्मूथ सा बैटर बना लेना है। तो जिस तरह से हम डोसा बैटर बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए हमें। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इस तरह का गाढ़ा बैटर बनाकर तैयार कर लें। तो यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट स्मूथ बैटर हमारा बनकर तैयार हो चुका है सूजी का। इसमें मैं डाल दूँगी वो हमारा पोहा जिसको मैंने फुलाकर मैश कर कर रखा था। बहुत अच्छे से मैं इसमें मिला दे रही हूँ इसको, और यहाँ पे पोहा और सूजी का जो बैटर हमारा तैयार हो चुका है। अभी हमें इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं। तो 1 छोटे चम्मच में इसमें डाल रही हूँ खड़ा ज़ीरा, और यहाँ पे 1 शिमला मिर्च थी जिसको मैंने बिल्कुल फाइन चॉप कर लिया है, वो डाल दे रही हूँ। इसके साथ ही इसमें डाल रही हूँ मैं 1 छोटी प्याज जिसको मैंने चॉप कर लिया था। 2 हरी मिर्चें डाल रही हूँ चॉप की हुई, और हरा धनिया डाल रही हूँ। इसके साथ ही इसमें डाल रही हूँ मैं चिली फ्लेक्स यानी कि कुटी हुई लाल मिर्चें, आधे छोटे चम्मच ही मैं इसमें हल्दी का पाउडर डाल रही हूँ, और 1 बड़े चम्मच में इसमें नमक डाल रही हूँ। ये सारी चीज़ें डालने के बाद में इसको मैं बहुत अच्छे से मिला दूंगी। यहाँ पे इसमें आप बहुत सारी वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हैं जो आपके पास में अवेलेबल हो, या अगर आपके पास में कैप्सिकम नहीं है, शिमला मिर्च नहीं है, तो आप बिना उसके भी बना सकते हैं। तो बहुत अच्छे से मिला दिया है मैंने यहाँ पे, और ये बैटर हमारा कुछ इस तरह का दिख रहा है। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिला दिया है, और ये बिल्कुल कंसिस्टेंसी में देखें थिक हो चुकी है। तो अभी हमें इसमें डालना है आधे चम्मच फ्रूट सॉल्ट, और इसको बहुत अच्छे से मिला देना है। फ्रूट सॉल्ट डालने से क्या होता है कि ये जो नाश्ता है बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पे ये रेडी हो चुका है। अभी हमें इसको डालना है इडली मोल्ड में। तो यहाँ पे मैं 1-1 स्पून ले रही हूँ और इस तरह से इसमें डाल दे रही हूँ, और इसको मैं स्टीम कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने स्टीमर में पानी डालकर बॉयल होने के लिए रखा हुआ था, और इसमें मैं डाल दे रही हूँ पूरा इडली स्टैंड को। लिड लगा दूंगी और मीडियम फ्लेम पे 7 to 8 मिनट्स के लिए स्टीम कर लूँगी। तो इस तरह से हमारा सारा नाश्ता जो है बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो अब मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ली है जिसमें मैं डाल रही हूँ 1 बड़े चम्मच ऑयल, और जब ये ऑयल गर्म हो जाएगी तो इसमें मैं डालूंगी राई। 1 छोटे चम्मच राई दाना डाल रही हूँ मैं। 2 कटी हुई मिर्चें डाल रही हूँ जिसको मैंने स्लिट लगाया हुआ है, और इसी में मैं डाल दूंगी कुछ करी पत्ते। हल्का सा स्टर कर दूंगी। तो ये तड़का हमारा तैयार हो चुका है। इसमें अब मैं एक अप्पे डाल दे रही हूँ। तो यहाँ पे तो मैंने इसको इडली स्टैंड में बनाया है, आप चाहें तो अप्पे पैन में भी बना सकते हैं इसको। तो इस तरह से मैं इस अप्पे को इस तड़के में सौटे कर ले रही हूँ जिससे इसके अंदर बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है।
और देखिए आप थोड़ा कलर भी इनका ब्राउन होना शुरू हो गया है। थोड़ा सा कोरिएंडर लीव्स उसके ऊपर से स्प्रिंकल कर दे रही हूँ और ये हमारा चटपटा हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। तो इस तड़के में मैंने अप्पे को दोनों साइड से सौटे कर लिया है और देखें दोनों तरफ बहुत अच्छा कलर आ चुका है। तो बस फ्लेम को ऑफ कर रही हूँ मैं और ये गर्मा गर्म हमारा नाश्ता बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो देखा आपने इसको बनाना कितना आसान है। तो बहुत ही कम टाइम में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ में ये टेस्टी हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी ये नाश्ता बनकर तैयार होता है और इसको आप चटनी के साथ में सर्व करें या चाहे सर्व करें केचप के साथ में। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर अच्छी लगी है तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और मैं आपको बता दूं कि मेरे चैनल पे नाश्ता बनाने की बहुत अच्छी अच्छी और नई नई रेसिपीज़ हैं। चाहे वो नाश्ता हो सुबह का या फिर हो शाम का, बच्चों के लिए बनाना हो स्नैक, तो चैनल को मेरे आप एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो उसको ट्राई कीजिएगा, लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा और सपोर्ट कीजिएगा। तो फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक अपना और अपने फैमिली का रखें बहुत सारा ख्याल। बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।